कैसे हैं आप सब लोग? लादे लादे बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। ले लो, आप लोग मेरी भी बोतल आप है। लोगों का स्वागत है हमारे एक नए और ब्लॉग में एको दोस्तों। बाग भी है मेरा। 10:30 बज रहे हैं दोस्तों। हमने आप लोगों को अपने रूम से ब्लॉग स्टार्ट किया है दोस्तों। बने रहना मेरी भी बाग है। तक दोस्तों। आस्तिक स्कूल से आ गया, सुबह गया था, बहुत रो रहा था और अभी आ गया तो देखो कितना खुश है। अब आस्तिक की दवा लेने जाएंगे क्योंकि आस्तिक को बहुत खांसी आ रही है दोस्तों। बस खांसी आ रही तुम्हें? हाँ। कितनी? इतनी आस्तिक और तू ये बता, बेर खाएगा? हाँ। खाएगा नहीं खाएगा? खाऊंगा। आइसक्रीम? हाँ, खाऊंगा। जब आइसक्रीम खाएगा तो डॉक्टर साहब सुई लगाएंगे फिर तेरी। बोल। नहीं बोलूंगा मैं। आइसक्रीम, फ्रूटी और कोल्ड ड्रिंक बहुत ही पी रहा है। इसको इतनी खांसी आ रही थी रात को, तो बहुत ही इसको सांस नहीं आ रहा था, खांसते खांसते बार बार सो रहा था, बार बार उठ रहा था खांसते खांसते दोस्तों। इसलिए अब आस्तिक की दवा लेने जाएंगे। आस्तिक खांसी से बहुत परेशान है। स्कूल से तो आ गया दोस्तों। स्कूल जाते समय इतना रो रहा था, बहुत ही, कल को दिखाएंगे आपको, बहुत ही परेशान करता है स्कूल जाते समय ये, और फिर स्कूल में खेलता है। बाय करो। बाय दोस्तों। मम्मी को सपोर्ट करो हमारी। सपोर्ट करो। बोलना नहीं आता हकला। हाथ जोड़ रहा हूँ मैं। दोस्तों हमारा आस्तिक हाथ जोड़ रहा है आप लोगों का। हमारी मम्मी को, उसकी मम्मी को सपोर्ट करो ये बोल रहा है कि मतलब हमारी मम्मी को सपोर्ट करो, हम आप लोगों के हाथ जोड़ रहे हैं। बोलो। हाथ जोड़ ले हैं आपकी आपके। मम्मी को सपोर्ट करो हमारी। सपोर्ट करो मम्मी को। बाय बाय। अगली वीडियो में मिलेंगे आपको। खोल दे। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर देना दोस्तों। खोल ले में जाकर आप लोगों को नहीं खोल दे। आ- खोल दे बंद दोस्तों, पानी पेंगा जाजे मैं।